खबर स्टेशन में आपका स्वागत है। मोदी के सामने विपक्ष टिक नहीं पाया। ये एक हम नजरिया पेश कर रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ। पूरे भारत के चुनावी नतीजों पर बात करने में सबसे महत्वपूर्ण साबित हुआ है पश्चिमी बंगाल। पश्चिमी बंगाल में माइनॉरिटी अपीजमेंट बड़ा मुद्दा रहा है। ममता बनर्जी की छवि अल्पसंख्यकों को रिझाने वाले नेता की बन गई थी। खास करके दुर्गा पूजा और मुहर्रम के जुलूस को लेकर हुए विवाद की वजह से इसका नुकसान उनकी पार्टी को उठाना पड़ा। ध्रुवीकरण के माहौल में बड़ी तादाद में हिंदू वोटर बीजेपी की ओर चला गया। पश्चिमी बंगाल में बीजेपी की बढ़त की एक और बड़ी वजह वामपंथी दलों का पूरी तरह खत्म होना है। वाम दलों का वोट प्रतिशत गिरकर 6% तक आ गया है। कहा जा रहा है कि वामपंथी दलों के अधिकतर कार्यकर्ताओं ने इस बार बीजेपी को वोट दिया है। अब देखने की बात यह होगी कि बीजेपी के निशाने पर ममता बनर्जी रहेंगी, वो बीजेपी का टारगेट नंबर 1 होंगी। वहीं अगर बात राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जैसे प्रदेशों की हो तो वहां विधानसभा चुनावों में भले ही स्थानीय मुद्दे हावी रहे, लेकिन राष्ट्रीय चुनावों में लोगों ने एक तरफा कांग्रेस को नकार दिया है। जहां जहां कांग्रेस बीजेपी के सामने मुख्य मुकाबले में थी, वहां पर कोई टक्कर नहीं दे पाया है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात में कांग्रेस का सुपड़ा साफ है। सिर्फ पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह ही बीजेपी और सहयोगी दलों को टक्कर दे पाए हैं। लेकिन महाराष्ट्र और बिहार को देखें तो ये विश्लेषण भी नाकाम हो गया है। दोनों ही राज्यों में कांग्रेस ने गठबंधन किया, लेकिन ये गठबंधन भी कुछ नहीं कर सका। इस चुनाव में सबसे मजेदार बात ये रही कि इसका कोई विश्लेषण नहीं कर सका है। बीते 50 साल में ऐसा पहली बार हुआ है जब दिल्ली में कोई सरकार दूसरी बार पूर्ण बहुमत के साथ लौटी है। पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के बाद ये पहली बार है जब कोई प्रधानमंत्री पूर्ण बहुमत लेकर सत्ता में लौटा है। शरद यादव, शरद पवार, तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव या मायावती जैसे विपक्षी दलों के नेता अपने अपने इलाकों के मठाधीश बने रहे और मोदी का विकल्प देने में पूरी तरह से नाकाम रहे। बीजेपी हिंदू राष्ट्रवाद की विचारधारा को लेकर आगे चलती है, लेकिन विपक्ष इसका सीधा मुकाबला करने में पूरी तरह नाकाम रहा है। विपक्षी सीधे इस मुद्दे से टकराने के बजाय इसके दाएं बाएं घूम रहे हैं। बड़ा संदेश यह है कि देश में मोदी और उनकी विचारधारा को स्वीकार किया गया है। इस चुनाव में नेताओं ने अपने बयानों से देश को काफी बांटा है और अब नरेंद्र मोदी के सामने एक साथ इन सबको लाने की एक चुनौती होगी। विपक्ष को भी अपना ईवीएम का मुद्दा पूरी तरह तुरंत छोड़ना होगा और उनको भी स्वीकार करना होगा कि मोदी है तो मुमकिन है। ब्यूरो रिपोर्ट, खबर स्टेशन।